नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमन। आप देख रहे हैं अमन ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज के इस नए वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूँ बिल्कुल बजट रेंज में एक स्मार्ट ब्लूटूथ स्पीकर। गाइस ये स्मार्ट इसलिए क्योंकि इसका जो कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है वो आपको बिल्कुल देखने में स्मार्ट बनाता है। गाइस इसका जो आप देख सकते हो, इसका जो मैन्युफैक्चरिंग है फोटोन P10 BT स्पीकर। ये जो स्पीकर है गाइस, इस पे आप मेंशन है, आप देख सकते हो LED स्क्रीन, माइक्रो SD कार्ड, CNC टेक्नोलॉजी, म्यूजिक प्लेयर, हाई परफॉर्मेंस डिवाइसेस, फ़ोन मेट, हैंड्स फ्री फ़ोन, FM ऑक्स। गाइस ये जो है स्पीकर आप यहाँ पे देख सकते हो। आउटपुट पावर इसका 3 वाट है। इसका जो वेट है 170 ग्राम है। बैटरी की जो बात करें तो 400 mAh 3.7 वोल्ट। गाइस इसकी जो प्राइस रेंज आप देख सकते हो वो 1990 है, बट ये आपको 700 से 800 रुपीज़ में आपको अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा। तो गाइस करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देख लेते हैं बॉक्स कंटेंट में क्या कुछ नया मिलता है। तो गाइस करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, देख लेते हैं बॉक्स कंटेंट में हम लोग को क्या मिलता है। गाइस ये है हमारा फोटोन का P10 BT स्पीकर। गाइस जैसे ही आपके हाथ में आएगा ये आपको फुल्ली मेटल बॉडी है, ये फुल्ली मेटल बॉडी है गाइस। स्पीकर पे नीचे साइड में आप यहाँ पे रबर पैड्स देख सकते हो, ये स्पीकर को एडजस्ट करने वाले हैं। स्पीकर पे मेंशन है आउटपुट पावर 3 वाट, डिस्चार्जिंग करेंट 5 वोल्ट, 5.8 एम्पियर, 0.5 एम्पियर, बैटरी कैपेसिटी 400 mAh है और म्यूज़िक प्लेबैक टाइम जो है आपको 2.5 आवर का मिल जाता है। ये जो आप साइड में देख सकते हो ये LED स्ट्रिप लाइट, ये स्पीकर है, फुल्ली मेटल का है, ये ब्लू कलर में है, मैंने ब्लू कलर मंगाया था। इसको रखते हैं साइड में। गाइस ये देख सकते हो इसमें आपको मिल जाएगा ये यूज़र मैनुअल। यूज़र मैनुअल में आप देख सकते हो यहाँ पे फोटोन का वारंटी कार्ड भी इसी में है। देख सकते हो गाइस, इसको पढ़ लेना, रखते हैं साइड में। ये देख सकते हो गाइस इसमें आपको केबल मिल जाता है, ये माइक्रो से माइक्रो USB टू टाइप A, साथ में LED वायर भी आपको दी गई है। रखते हैं बॉक्स कंटेंट को साइड में, आते हैं स्पीकर। ये स्पीकर है गाइस, ये आप देख सकते हो फोटोन की ब्रांडिंग यहाँ पे है, इंस्पायरिंग योर क्रिएटिविटी। देख सकते हो गाइस काफ़ी अच्छा स्पीकर है। यहाँ पे इसको ऑन ऑफ कर सकते हो। देख सकते हो गाइस आपको ऑन ऑफ करने के लिए यहाँ पे स्विच दिया गया है। ये अब ऑन हो चुका है गाइस, ये अब ऑन हो चुका है गाइस। ये ब्लू कलर की स्ट्रिप लाइट है और यहाँ पे गाइस देख सकते हो आपको यहाँ पे शो हो रहा है, यहाँ पे M लिखा है, यहाँ पे मोड है, ये FM मोड में अब हम लोग आ गए। ये ऑक्सिलरी मोड है और ये है ब्लूटूथ मोड है। यहाँ पे आपको फ़ोन कॉल रिसीव करने के लिए एक छोटा सा बटन दिख जाता है। यहाँ पे वॉल्यूम अप एंड वॉल्यूम डाउन के लिए बटन मिल जाता है। साइड में यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे माइक मिल जाता है, यहाँ पे SD कार्ड का स्लॉट है और यहाँ पे एक चार्जिंग पॉइंट है। स्पीकर में बस इतना ही है। तो चलिए देखते हैं इसका साउंड टेस्ट करते हैं इसका। गाइस तो साउंड टेस्ट करने के लिए मैंने इसे ऑन कर लिया है और इसे ब्लूटूथ ऑन कर लिया है। मैं अपने फ़ोन में ब्लूटूथ ऑन करके इसे कनेक्ट करता हूँ। गाइस देख सकते हो ये पेयर्ड हो चुका है।
अब मैं इसे प्ले करके दिखाता हूँ। गाइस तो वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलेंगे फिर से नए वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको ये सब वीडियो पसंद आता है तो आप हमारे चैनल पे जुड़ सकते हो। गाइस मैं आपके लिए हमेशा ऐसे टेक गैजेट्स और कुछ ऐसा रोमांटिक गैजेट्स लाते रहता हूँ जो आपको अंडर 1K 2K में मिल जाएगा। अगर आपको ये फोर्ट्रॉन P10 BT स्पीकर लेना है तो आपको मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हो। तब तक के लिए जय हिंद।